Yesterday your exhibition was too good. I liked all your projects and the way you were presenting yourself. जैसे सब बच्चे अपने आप को प्रेजेंट कर रहे थे, it was very good. And I understood that children understand the concept. Only one thing I want to tell you all is that no need to write good morning. Good morning नहीं लिखना. मैंने तुमको आंसर क्वेश्चन पूछूंगी, that time you have to only answer. No need to write good morning. I can see who all are there. जो बच्चे क्लास में हैं वो टीचर को दिखाई दे रहे। प्लीज डू नॉट अनम्यूट योरसेल्फ, ओके? दिस इज लास्ट टाइम आई एम टेलिंग यू, डू नॉट अनम्यूट योरसेल्फ। इट वाज वेरी गुड, हाँ? एंड ऑल द प्रोजेक्ट्स ऑफ फोर स्टैंडर्ड आई लाइक्ड इट अ लॉट। व्हाटएवर यू आर प्रेजेंटिंग, जो भी तुम लोग प्रेजेंट करते हो उसके कॉन्सेप्ट एकदम अच्छे से क्लियर होना चाहिए। And like cross questioning whenever there was, and you all were able to answer, it means the concept was clear. Okay, so I congratulate all the children and all the parents for whatever hard work they have done. Okay, इतना सारा hard work किया, इतने अच्छे से presentation किया, parents helped their words, उसके लिए I congratulate all the children. Okay, लक्ष्यवर्धन, shall I remove you from the class? Okay. So today what we are going to do is we are going to begin a new unit. The name of the unit is Humana's Journey. Through this Humana's Journey, we are going to learn about different states. Humana करके एक गर्ल है, एंड दैट गर्ल इज गोइंग थ्रू अ जर्नी, वो एक जर्नी पे जा रही है अपने पेरेंट्स और फ्रेंड्स के साथ. And through that journey, through her journey, now we are going to learn about the different weather, अलग-अलग मौसम, अलग-अलग टाइप की सॉइल, and whatever is different is there in the state, different they wear in different states. About all those things, we are going to learn today through Umna's journey. Okay? So now I'm going to show you the screen. Harshita, remove you from the class if you unmute yourself. Okay, now Jalaj, you just unmute yourself and tell me if you can see the screen. Screen दिख रहा है? Umna's journey? यस मैम। I asked only Jalaj. Now यस mute मैम। everyone. Now this is chapter number 6, Umna's journey. Umna is name of a girl. Now I'm reading from here and I'm explaining. This is page of her diary. ये उसकी डायरी का एक पेज है. See children, like many children wanted, बहुत सारे बच्चों को ऐसी हैबिट होती है, या बहुत सारे ग्रोन अप लोगों को या किसी के पेरेंट्स को भी हैबिट होती है कि मेरी लाइफ में कुछ हुआ, if something happens with me, I'll note it down in the diary with the time and date. जैसे when I was small, I also used to write a diary. मैं भी डायरी लिखती थी तो मुझे पता रहता था. Like now we are learning through online mode, so you can write, like if some children they like to write their own diary, so ये diary अपने maintain करो, उसमें you can write about yourself. फिर जब तुम लोग बड़े हो जाओगे, grow up हो जाओगे, you can see your diary. तुम अपनी diary देखोगे तो तुम्हें पता चलेगा, like you can write 12/7/2021. And in my diary, I will put this date and then I put this time. And I can write due to coronavirus, we were studying in online mode and we had our exhibition on this day. I presented this model which was appreciated by all the children, all the teachers, है ना? ऐसा करके तुम लोग अपनी डायरी में लिख सकते हो. फिर जब तुम बड़े हो जाओगे तो तुम जब देखोगे अपने डायरी पे, याद आएगा कि 2021 ईयर में लॉकडाउन हुआ था, हम लोग घर से पढ़ाई, लॉकडाउन क्यों हुआ था, वो सब लिख सकते हो. और कौन सी ऐसी न्यू एक्सपीरियंस है तुम्हारी लाइफ में जाके, या मान लो तुम्हारा बर्थडे है, लॉकडाउन बर्थडे तुमने कैसे सेलिब्रेट किया था. तो जब तुम बड़े हो जाओगे, है ना, बहुत बड़े हो जाओगे, तब तुम जब अपनी डायरी ओपन करोगे तो तुम्हें ये सब कुछ फ्लैश बैक में याद रहेगा. दैट्स व्हाई मेनी चिल्ड्रन दे मेंटेन देयर डायरी. एक और फायदा होता है डायरी मेंटेन करने से कि व्हेन आई राइट समथिंग, वेदर आई राइट इन हिंदी और आई राइट इन इंग्लिश और
और आई राइट इन माय मदर्स लैंग्वेज, जो तुम्हारे घर में लैंग्वेज बोली जाती है उसमें, किसी भी लैंग्वेज में लिखोगे तो तुम्हारा राइटिंग स्किल्स इम्प्रूव होगा, तुम्हारा इमेजिनेशन जो है पावर, मुझे क्या चीज को कैसे प्रेजेंट करना है वो तुम्हें पता चलेगा। अब मैंने मेरी डायरी में लिख दिया लाइक जल्द जैस प्रेजेंटेड अ कुली, तो वो लिखने के बाद जल्द अपनी जो फोटो थी उसकी, इफ ही कैन टेक आउट फ्रॉम द स्क्रीनशॉट ही कैन टेक आउट दैट फोटो एंड स्टिक हियर। तो जब वो बड़ा हो जाएगा, 12th स्टैंडर्ड में चले जाएगा या कॉलेज में, या जब जॉब करने लगेगा, तो वो जब ये देखेगा तो उसे याद आएगा कि मैंने ये प्रोजेक्ट बनाया था, मैं उस साल कितने इयर्स का था, हाउ आई यूज्ड टू लुक, मैं कैसा दिखाई देता था उस टाइम पे। जैसे अभी मेरे पास मेरी डायरी है बचपन की, तो मेरी डायरी में उतने साल पहले 2000 ईयर में कौन था, मेरा फ्रेंड कौन थे, मैं कैसी थी, मेरे स्टूडेंट्स कौन थे, है ना। तो दैट इज थिंग दैट वी आर द ट्रेजर, हमारी मेमोरी होती है, दैट्स व्हाई फ्यू पीपल मेक देयर डायरी। आई होप मेनी चिल्ड्रन विल लाइक, कितने बच्चों को अब नाउ दे विल मेंटेन देयर डायरी, रेज योर हैंड, रेज हैंड का ऑप्शन है उसको क्लिक करके बताओ, कितने बच्चों को आप अपनी डायरी मेंटेन करेंगे, अदर से ज्यादा विल मेंटेन अ डायरी। तो जब तुम लोग स्कूल में वापस आओगे तो आई विल सी योर डायरी, आई वांट टू सी योर डायरी, मुझे देखना है कि कैसे कैसे डायरी तुम लोगों ने मेंटेन किया है ना। तो ये पूरा लॉकडाउन पीरियड तो एकदम अलग ही पीरियड है, ऐसा पहले भी कभी नहीं हुआ एंड आने वाले टाइम में भी कभी नहीं होगा। सो दिस थिंग, तो यू कैन नोट डाउन इन योर डायरी, यानी ग्रो अप चिल्ड्रन विल आल्सो मेक अ डायरी। तो जब बड़े हो जाओगे तो तुम्हें ये अपने जितने फ्रेंड्स होंगे, तुम्हारे कॉलेज फ्रेंड्स या तुम्हारे जॉब वाले फ्रेंड्स, उनको दिखाओगे तुम कि मैं ऐसा था, मैंने ये किया था, है ना। तो सेम वे द गर्ल इन द स्टोरी हुज नेम इज पूना, को भी डायरी लिखने का शौक है। तो मैं शी प्लान, जब उसकी फैमिली ने प्लान किया कि हम लोग एक जर्नी पर जाएंगे पूना ने, तो शी रोट दैट इन हर डायरी, तो उसने वो अपने डायरी में लिख दिया। व्हेनेवर वी मेंटेन अ डायरी, जब भी हम डायरी मेंटेन करते हैं, वन थिंग इज दैट डेट लिखते हैं, टाइम इफ यू वांट टू राइट डे तो डे भी लिखते हैं, व्हाई यू आर राइटिंग दिस, कुछ इंपॉर्टेंट है। मेबी यू कैन डू वन थिंग, अपने स्केच पेन से, ग्लिटर पेन से, हाइलाइटर से मेन चीज को हाईलाइट करो, है ना। लाइक नाउ यू विल बी 9 और 10 ईयर्स ओल्ड के हो जाएंगे बच्चे, तो 10 ईयर ऑफ योर लाइफ इज इम्पोर्टेंट ईयर, कि हम 10 ईयर्स के हो गए। तो अपना बर्थडे वाला भी एक फोटो लगाता है, बर्थडे लॉकडाउन में कैसे सेलिब्रेट किया, दैट कैटर। इफ यू डू नॉट राइट हाउ टू नो हाउ टू राइट इन इंग्लिश, अपनी लैंग्वेज हिंदी में लिखो, जैसे तुम अपने आप को एक्सप्रेस कर सकते हो वैसा किसी भी लैंग्वेज में लिखो, यू शुड नो हाउ टू एक्सप्रेस योर सेल्फ, हमारे अंदर जो भी है हम उसको कैसे एक्सप्रेस कर सकते हैं। सो इट विल इम्प्रूव योर स्किल्स ऑफ राइटिंग, स्किल्स ऑफ इमेजिनेशन, स्किल्स ऑफ क्रिएटिंग सेंटेंसेस ऑन योर ओन। ओके, सो टुडे, सो फर्स्ट वी विल सी व्हाट उमना रोट इन हर डायरी, उमना ने क्या लिखा उसकी डायरी में, दैट आई एम गोइंग टू शो यू। सी दिस इज उमनास डायरी, चैप्टर नंबर 6, उमनास जर्नी। उमना कैसे गई जर्नी, की डायरी के पेजेस तुमको दिखाई दे रहे हैं, और यहाँ पे टाइम के लिए उसने यहाँ पे क्लॉक बना के शो किया है, देन शी हैज मेड दिस पेन आल्सो, है ना। सो वी रीड इट, उमना एंड हर बेस्ट फ्रेंड जलज, रीड फ्रॉम हियर जलज, यू रीड फ्रॉम हियर। Umana and her best friend Radha were very excited. They were going on a train trip to Kerala. Umana was going to her grandmother's house, and Radha was going with her family for a holiday. Umana और उसकी best friend Radha बहुत एक्साइटेड थे। एक्साइटेड मीन हम किसी चीज के लिए बहुत ज्यादा उतावले होते हैं ना, एक्साइटमेंट होता है किसी चीज का। लाइक इफ नाउ आई टेल यू कि हम लोग कल पिकनिक पे जाएंगे, तो द फीलिंग दैट यू हैव दैट टाइम इज कॉल्ड एक्साइटमेंट, यू कैन अंडरलाइन, तो यू कैन अंडरलाइन दिस वन एक्साइटेड। दे वर गोइंग, वो लोग प्लीज म्यूट योर सेल्फ एवरीवन, वेयर दे वर गोइंग, दे वर गोइंग ऑन अ ट्रेन ट्रिप टू केरला, वो लोग केरला जाने वाले थे, सर्कल दिस केरला आल्सो। उमना वाज गोइंग टू हर ग्रैंडमदर्स हाउस, उमना किधर जा रही थी, अपनी ग्रैंडमदर के घर जा रही थी, एंड राधा वाज गोइंग विद हर फैमिली फॉर हॉलीडे, और राधा अपनी फैमिली के साथ हॉलीडे पर जा रही थी।
Omana's father had gone to book train tickets for both the families. Omana ke jo papa the, unhone kya kiya? Wo pehle, if I have to go to any journey, agar mujhe kisi bhi journey pe jana hai, whether it is a bus journey or a train journey or a plane journey, it is. Lekin if I am going through a plane or if I am going through a train before I have get tickets, मुझे टिकट लेने पड़ेगी. तो उमाना के पापा पहले टिकट लेने के लिए गए ट्रिप टू, दे वर गोइंग टू कौन से स्टेट पर जा रहे थे वो लोग, दे वर गोइंग टू केरला. और केरला जाने के लिए उनको पहले ट्रेन के टिकट्स लेने पड़ेंगे. तो उसके फादर वेंट टू बाय ट्रेन टिकट्स. ओके, आई एम टेलिंग यू ईच एंड एवरीथिंग प्रॉपरली बिकॉज एमसीक्यू पेपर्स में, और जब आगे एग्जाम में अभी भी ऐसे नहीं है उसमें, लेकिन प्रियांशु मैं तुमको रिमूव कर रही हूँ क्लास. ओके, सो Now, Omana's father bought to book train tickets for both the families. Omana ke papa train ticket dono families ke liye book karane gaye. Then just 2 days before their journey, unki journey ke hone mein 2 days baki the. Before their journey, Radha fell down from her bicycle and fractured her right leg. Fractured underline the rule. जो उसकी फ्रेंड थी राधा, वो बाइसाइकिल से गिर गई और उसको राइट लेग में फ्रैक्चर हो गया. हर लेग वाज पुट इन अ प्लास्टर, उसकी लेग को प्लास्टर कर दिया गया. जब तुम्हें फ्रैक्चर हो जाता है तुम्हारी बोन में तो प्लास्टर लगाते हैं टू फिक्स इट. उसको फिक्स करने के लिए प्लास्टर लगाया. द डॉक्टर सेड दैट शी शुड नॉट मूव हर लेग फॉर 6 वीक्स. डॉक्टर ने बोला कि 6 वीक्स तक उसको अपना लेग हिलाना नहीं है. राधा's family had to cancel their tickets. अब वो मूव ही नहीं कर सकती तो राधा की फैमिली ने उसके टिकट्स को, उनके टिकट्स को कैंसिल कर दिया. ओके, द टू फ्रेंड्स वर वेरी सैड. अभी दोनों फ्रेंड्स साथ में जाने वाले थे लेकिन दे आर वेरी सैड नाउ बिकॉज राधा कुड नॉट गो टू द ट्रिप. व्हाई शी कुड नॉट गो? बिकॉज शी हैड फ्रैक्चर इन हर लेग बिकॉज शी फेल डाउन फ्रॉम हर बाइसाइकिल. दे हैड मेड सो मेनी plans of what they would do together on the trip. उन दोनों ने बहुत सारे plan बनाए थे कि वो trip पर whenever you go somewhere, जब भी तुम लोग कहीं पर जाते हो, अगर अपने friends के साथ you go somewhere, तो जाते time में तुम पहले से plan बनाते हो कि हम जाएंगे तो हम ये करेंगे. लेकिन उनके सब plans खराब हो गए. क्यों खराब हो गए? Because they could not go together as Radha got a fracture in her leg. Okay. राधा अम्मा हैड एन आइडिया. राधा की अम्मा को एक आइडिया आया. उमाना, आई डोंट यू राइट डाउन एवरीथिंग अबाउट योर ट्रिप एंड डायरी? तुम तो ट्रिप में जा रही हो, राधा नहीं जा पा रही, तो तुम क्या करना? जो भी तुम ट्रेन में करोगे और ट्रिप में करोगे वो सब एक डायरी में नोट करते जाना. ओके, देन व्हेन यू कम बैक, जब वापस आओगे तो राधा कैन रीड ऑल अबाउट योर ट्रिप. तो राधा तुम्हारी ट्रिप के बारे में सब कुछ पढ़ लेगी. दिस वे यू विल नॉट फॉरगेट एनीथिंग. तुम कुछ भूलोगे भी नहीं, तुम्हारा टाइम पास भी हो जाएगा और तुम राधा तुम मिस भी नहीं करोगे. बोथ द फ्रेंड्स थॉट दैट दिस वाज अ गुड आइडिया. दोनों फ्रेंड्स को लगा ये बहुत अच्छा आइडिया है. उमना वेंट होम एंड फाउंड अ ग्रुप विद अ ब्लैंक पेजेस टू राइट ऑल अबाउट द जर्नी. Here are some pages of Omana's journey that we are going to read. Here, Omana ne aise likha, to yahan pe date dala, yahan pe time dala, and here there she has written Omana's journey. Understood everyone? Now I'm going to ask you questions. Okay, itna samajh mein aaya sabko? Now Anurag Singh Dobal, unmute yourself and tell me why Radha could not go to the trip. Radha trip par kyun nahi gayi? Anurag, tell me. Ma'am, because his leg is fractured. Her leg got fractured. So what idea did Omana, did Radha's amma got jealous? Radha ki amma ko kya idea aya? To write a diary. What will happen if she writes a diary, Shatun Joshi? You tell, if she writes a diary, to kya fayda hoga diary likhne se?
शगुन, लक्ष्यवर्धन, डायरी लिखने से क्या फायदा होगा? इफ शी राइट्स अ डायरी, कार्तिक एंड व्हाट्स द यूज ऑफ राइटिंग अ डायरी? कितने बच्चे रेज हैंड करते हैं? अच्छा म्यूट एक्सप्लेन भूमिका पांचाल, यू टेल मी व्हाट इज द यूज ऑफ राइटिंग अ डायरी? उसकी अम्मा ने उसे डायरी लिखने के लिए क्यों बोला? क्योंकि फिर ना उन उसके दोस्त को उसकी याद भी नहीं आएगी और वो सब क्या करेगी। Because her friend Radha could not go to the trip and she will not stop now, mute yourself. And her father, like Umana, will not miss her friend also. And Umana could tell her friend also whatever happened in the journey. Jealous, can you hear me? मैम आपकी आवाज सही है। ओके एक मिनट मैम, मैं बोल रही थी मैम, आपकी आवाज आ रही है। नहीं आ रही होगी, आवाज आ रही है मैम। बोल तो बेटा आवाज इज क्लियर मैम, आपकी आवाज आ रही है। म्यूट योर सेल्फ एवरीवन। व्हेनेवर यू गो ऑन द ट्रिप, जब भी हम लोग किसी ट्रिप में जाते हैं तो हम लोग टिकट कराते हैं। जो हमारा ट्रेन का टिकट होता है, तुम लोगों ने ट्रेन का टिकट देखा होगा। नाउ आई एम गोइंग टू शो यू ट्रेन व्हेनेवर यू गो ऑन अ ट्रेन ट्रिप या किसी भी ट्रिप में जाते हैं तो टिकट होता है। अगर तुम लोगों ने कभी जर्नी की है ट्रेन से तो जो ट्रेन का टिकट होता है वो कैसा होता है? और ये ट्रेन टिकट वाला क्वेश्चन एग्जाम में 5 मार्क्स आ रहा है। व्हाट ऑल इंफॉर्मेशन आर गिवन ऑन अ ट्रेन टिकट दैट आई एम गोइंग टू शो यू एंड सी। नाउ आई एम गोइंग ऑन वेरी स्लो क्योंकि बच्चों को समझ में नहीं आता है। प्लीज अगर हमने एक ही पेज रीडिंग किया या मैंने जो भी एक्सप्लेनेशन train ticket that we take when we go by a train, जब हम ट्रेन से कहीं जाते हैं तो हम इस तरह का एक ट्रेन टिकट मिलता है हमें। उस ट्रेन टिकट में टिल फ्रॉम द टॉप यू स्टार्ट रीडिंग दिस टिकट, सबसे ऊपर लिखा है हैप्पी जर्नी, उसके बाद यहाँ पर लिखा है पीएनआर नंबर, ये पीएनआर नंबर ठीक है, उसके नेक्स्ट में लिखा है ट्रेन नंबर, दिस टिकट इट इज नॉट क्लियर, यहाँ पे ट्रेन नंबर लिखा है, व्हाटएवर इज क्लियर दैट आई टेल यू ओके। देन यहाँ पर लिखा रहेगा कितने एडल्ट्स हैं ट्रेन में तुम्हारे साथ में ओके। यहाँ पर ये ट्रेन का ये जो नंबर है, टिकट का नंबर, टिकट नंबर इज रिटन। देन कैन यू सी इट क्लियरली, अच्छे से दिख रहा है क्या? और एक सेलेक्ट सम अदर टिकट जिसमें अच्छे से दिखेगा, कैन यू सी जलज जिसमें अच्छे से दिख रहा है? सी कैन यू सी दिस वन ब्राउन टिकट? नो मैम। यस मैम। ओके यस नो मैम। जहां पे म्यूट योर सेल्फ नाउ, जहां पे मेरा नो मैम ओ दिस इज पीएनआर नंबर ठीक है, हियर इज ट्रेन नंबर, एग्जाम में क्वेश्चन आएगा, अदर एक टिकट का पिक्चर आएगा एंड देन दे विल आस्क यू व्हाट इज द ट्रेन नंबर ऑफ दिस टिकट, तो वहां पे ये बताना है दिस इज ट्रेन नंबर, दिस इज डेट ऑफ द जर्नी, दिस इज किलोमीटर मीन दिस इज डिस्टेंस, देन हाउ मेनी एडल्ट्स आर देयर मतलब कितने बड़े लोग साथ में जा रहे हैं जो 18 ईयर से ऊपर है, हाउ मेनी चिल्ड्रन आर देयर, देन दिस इज टिकट नंबर। सो दिस इज फर्स्ट रो। Jealous, please read it and tell me what is the first thing given here, जो मैंने mark किया है कर्सर से।
जगह नहीं बताओ। पीएनआर नंबर, देन दिस इज ट्रेन नंबर, देन देन मैम छोटा ये किलोमीटर, किलोमीटर मतलब डिस्टेंस, ओके केएम लिखा है ना। देन दिस इज एडल्ट, एडल्ट देन चाइल्ड, देन सी टिकट नंबर। एग्जांपल के आपका क्वेश्चन व्हाट इज द टिकट नंबर ऑफ द गिवन टिकट, तो तुम लोगों को ये देखना पड़ेगा और बताना पड़ेगा, ठीक है। देन कम डाउन, यहाँ पे दिया है क्लास, कभी हम फर्स्ट क्लास में ट्रेवल करते हैं। 7 4 3 4 2 1 1 हाँ, कभी हम फर्स्ट क्लास में ट्रेवल करते हैं, कभी सेकंड क्लास में ट्रेवल करते हैं, यहाँ पे दिया है क्लास, ये जर्नी कम रिजर्वेशन टिकट लिखा है यहाँ पर, ओके। देन कम डाउन, इधर लिखा है कोच नंबर, कोच हमारा कौन सा कोच है। फिर उसके बाद सीट एंड बर्थ, सीट मतलब जिसपे हम बैठते हैं, बर्थ मतलब जिसमें वो जो ट्रेन में बर्थ होती है, जहाँ सोते हैं या बैठते हैं, दैट इज कॉल्ड बर्थ, ठीक है। सेक्स का मतलब कितने गर्ल्स हैं कितने बॉयज हैं। एज उन लोगों की जो पैसेंजर है, जब हम ट्रेवल करेंगे तो हम पैसेंजर होंगे, उनकी एज कितनी है, ओके। नेक्स्ट इज ये सब बाकी की चीजें जो अथॉरिटीज जो टिकट देते हैं उनको भरना है, दैट इज ऑफ नो यूज। अब जो हमारा कोच नंबर होता है वो ए बी ऐसा होता है, यहाँ पे सीट के नंबर्स होंगे। आई होप एवरीवन हैज ट्रेवल्ड थ्रू ट्रेन, सबने ट्रेन से ट्रेवलिंग किया होगा कभी ना कभी। और यहाँ पे कितना मनी हमने पे किया है ट्रेन के लिए वो लिखा है इन नंबर्स, और यहाँ पर इन वर्ड्स दे आर रिटन, एंड हियर डाउन दे आर रिटन द जर्नी का डेट क्या है, बोर्डिंग का टाइम क्या है, और ट्रेन के डिपार्चर का टाइम क्या है, हमने कब ट्रेन बोर्ड की, इट मीन्स हमने कब ट्रेन ली और हमने कब डिपार्ट हो गई ट्रेन वहां से स्टेशन से। ये डिपार्चर टाइम है, इस वाले टिकट में अच्छे से दिख रहा है 20:39 है ना। सो दिस वे यू कैन रीड द टिकट इन एग्जाम, दे कैन गिव यू टू रीड अ ट्रेन टिकट। सो व्हाट यू ऑल हैव टू रीड, यू हैव टू रीड ऑल द डिटेल्स ऑफ द जर्नी। नाउ जय आदित्य विल टेल मी, अभी जो हमने टिकट देखा था उसमें कौन कौन सी इंफॉर्मेशन थी। जय आदित्य अनम्यूट योरसेल्फ एंड टेल, व्हाट ऑल इंफॉर्मेशन इन द ट्रेन टिकट। जब पूछते हैं तब बोलते नहीं है, मैं कितना कंफ्यूज है। महावर बता रही है पी एन आर नंबर, और विपेक्षा ने बताया पी एन आर नंबर, और फिर बताओ टिकट नंबर, ट्रेन नंबर, ओके। मैम जी क्लास मैम क्लास मैम नंबर, मैम सी नंबर, मैम सी किलोमीटर, मैम मैम लोनी, मैम टिकट नंबर, मैम क्लास टिकट नंबर, मैम पर्चा नंबर, मैम क्लास टिकट नंबर। एक मिनट, एक मिनट, आई रिमूव यू फ्रॉम द क्लास, मैं क्लास से रिमूव कर दूंगी, ओनली रह गया ईशा परिवार के, ईशा परिवार के ट्रेन नंबर, ट्रेन नंबर दीक्षा को आई एम रिमूविंग नाउ। मनस्वी परमार के पीएनआर मैम सीट, हाँ मैम सीट नंबर, सीट को एक और चीज बोलते हैं, क्या होता है वो, बर्थ, सीट मीन्स बर्थ ना, ये याद रखना, एग्जाम में क्वेश्चन आता है बर्थ मीन्स सीट नंबर, ओके। नाउ प्रियांश प्रजापति टेक, बर्थ क्या होता है, ट्रेन
किलोमीटर किलोमीटर मतलब क्या राधा सिंह रावत राधा सिंह रावत यस मैम नंबर एज मैम एज कौन बताएगा सोनाक्षी कसौराटे एक बार मोर थिंग मैम सीट नंबर सीट नंबर तो हो गया सीट नंबर हो गया डिस्टेंस हो गया एज हो गया नंबर उसकी किसके बारे में बोलियो फ्रॉम द क्लास इन योर सेल्फ पता चलता है आल्सो चलो बोलो और कौन सी चीज है एक और चीज बताओ एडल्ट एंड चाइल्ड हाँ इसका मतलब डिटेल ऑफ पैसेंजर डिटेल ऑफ पैसेंजर और ये इम्पोर्टेंट चीज सब लोग भूल रहे हैं बताओ और कुछ किसी को आता है खुशी निश्चय टेल खुशी निश्चय वन मोर थिंग departure time departure time और मैम क्या दिव्यांशु कुमार वन मोर थिंग बताओ जल्दी से सोचकर दिव्यांशु नहीं बताओ सोनाक्षी का हो गया राधा का हो गया प्रियांशु का हो गया प्रियांश का हो गया दिव्यांशु आयास जय आदित्य नॉट आंसरिंग अतर सुधार एक और चीज बताओ अतर सुधार रुपीस नंबर नंबर तो सब हो गए एक चीज बाकी है हम टिकट लेते हैं तो बिहार को क्यों मनी मनी देना पड़ता है ना खुशी निश्चय बताओ ट्रेवल जर्नी ट्रेवल जर्नी तो इंफॉर्मेशन नहीं है इंफॉर्मेशन कौन सी है डेट ऑफ जर्नी फ्लाइट नंबर डेट ऑफ टिकट एंड इवेंट पैसेंजर मैम टाइम और एक चीज मैंने तुम्हें नहीं दिखाई थी वो था डेस्टिनेशन कौन सी जगह जाने की ट्रेन है वो भी रहता है और अमाउंट भी रहता है टिकट पैसे लगेंगे मैम टाइम अकाउंट नंबर मैम साइड करने का मैम कार्ड मैम डेट टाइम लैग है रुपीस नंबर मैम टाइम मैम स्टेट का नहीं मैम कार्ड म्यूट योर सेल्फ एवरीवन मैम के जाते हो डिस्ट्रिक्ट का नाम सो नाउ स्टॉप नाउ स्टॉप नाउ मैम स्नैक्स आई डिड नॉट आस्क एनीवन प्लीज म्यूट एंड लिसन टू मी अभी सुनो सिर्फ So these all information are there in a train ticket. आज सब लोग गूगल पे थोड़ी सा ट्रेन टिकट निकालो उसको देखो एंड टुमारो विथ एज आई विल बिगिन द क्लास क्लास स्टार्ट होते हैं आई आस्क यू ओके सो दैट्स ऑल फॉर टुडे टेक केयर ऑफ योरसेल्फ थैंक यू बाय मैम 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 बाय मैम